हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे व्हाट्सएप स्टेटस में सॉन्ग का आवाज़ नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो देखिए, फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे। तो अब आना है सबसे नीचे, तो देखिए यहाँ पर व्हाट्सएप ऐप मिल जाएगा, व्हाट्सएप पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना। फिर देखिए यहाँ पर परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना और नीचे आ जाना। तो नीचे से थोड़ा ऊपर आएंगे तो देखिए यहाँ पर नॉट अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, इसके नीचे जो भी परमिशन है ये सब अलाउ नहीं है, तो इन परमिशन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर 2 या 3 ऑप्शन मिलेगा, तो जो सबसे ऊपर ऑप्शन रहेगा अलाउ का, इस पर क्लिक करके बैक आ जाना। तो इस तरह से परमिशन अलाउ हो जाएगा और इस तरह देखिए जो भी परमिशन बचा रहेगा सभी को अलाउ कर देना। तो अब देखिए हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। अब आना है बैक और अब यहाँ पर नीचे देखिए स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। तो ऐसा करने से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। और अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है व्हाट्सएप। तो देखिए व्हाट्सएप ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक करके चेक कर लेना। अगर यहाँ पर इसका अपडेट आया रहेगा तो इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। तो देखिए हमने अपने फ़ोन में अपडेट कर लिया है। इतना चेक करने के बाद अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना। और जैसे ही इतना आप कर लेंगे फिर व्हाट्सएप पर कोई भी स्टेटस रहेगा तो उसका आवाज़ आएगा और अगर आप स्टेटस लगाएंगे तो उसका भी आवाज़ आएगा। तो इस तरह आसानी से सही कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।